सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे। तो चलिए बेटा, इसी के साथ हम शुरू करते हैं अपनी हिंदी की कक्षा। और हिंदी की कक्षा में जो पाठ मैं आज आपके समक्ष लेकर आई हूँ, आपके पाठ का नाम है पहली बारिश। ठीक है बेटा, इससे पहली वीडियो में मैंने आपको विशेषण कराए हैं। तो इस पाठ में जो आपके पास आप अभ्यास करोगे, वो अभ्यास हमारा किससे संबंधित है? विशेषण से। ठीक है, तो चलिए मिलकर पढ़ते हैं। तो चलिए बेटा, अब हम मिलकर करते हैं पाठ 6 का भाषा अभ्यास। और पार्ट 6 का नाम आपको पता ही है, क्या है? पहली बारिश। ठीक है, इसमें प्रश्न नंबर 1 है, दिए गए चित्र के आधार पर लिखिए कि कौन क्या कर रहा है। ठीक है, जैसे बेटा यहाँ पे राजमिस्त्री दिया हुआ है, गाय दी हुई है, झबरू दिया है, अम्मा दी हुई है, नाम दिए हुए हैं आपको जो इस चित्र में हैं। अब आपने इस चित्र में देखना है कि गाय क्या कर रही है। ठीक है, तो आपने यहाँ पर लिखना है गाय क्या कर रही है। गाय घास चबा रही है। झबरू क्या कर रहा है? गाय के पास बैठा है। और अम्मा क्या कर रही है? दीदी के साथ बाजार जा रही है। ठीक है, अब देखो क्या बताया हुआ है इसमें, जिन शब्दों से किसी काम के करने का या होने का पता चलता है उसे क्रिया कहती हैं। ठीक है, अब देखो चबा रही है, बैठा है, जा रही है, ये क्या है? मैं क्रिया। जो ये क्रिया शब्दों से हमें पता चल रहा है कि कौन क्या कर रहा है। गाय क्या कर रही है? घास चबा रही है। और झबरू क्या कर रहा है? गाय के पास बैठा है। और अम्मा क्या कर रही है? अम्मा बाजार जा रही हैं। तो ये जा रही है, बैठा, और ये जो चबा रही है, ये हमारे क्या है? क्रिया शब्द हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर 2 है, पाठ पहली बारिश में से कोई 3 क्रिया शब्द, काम वाले शब्द छांट करके आपने यहाँ पर लिखने हैं। ठीक है, जैसे अब देखो मैं इस चित्र में कपड़े सूख रहे हैं, तो सूख रहे हैं हमारे क्या आएगा? काम वाला शब्द हमने यहाँ पे लिख दिया। राजमिस्त्री दीवार बना रहे हैं। ठीक है, तो बना रहे हैं काम से संबंधित है, ये क्रिया शब्द है, यहाँ पे लिख दिया हमने। और खा रही है, गाय घास खा रही है, तो खा रही है हमारा क्या है? ये क्रिया शब्द है, ये काम वाले शब्द हैं। प्रश्न नंबर 3 है, नीचे दिए गए प्राणियों को अपनी पसंद का कोई नाम दीजिए। यहाँ पे नाम लिखे हुए, आपने इनको अपनी पसंद का कोई नाम देना है प्राणियों को। जैसे कुत्ता कालू, कुत्ते को क्या नाम दिया है यहाँ पर? कालू। चाची, अच्छी चाची। दीदी, प्यारी दीदी। गाय, सफ़ेद गाय। ठीक है, प्रश्न नंबर 4 है, बताइए नीचे दिए गए शब्दों को और क्या क्या कहते हैं। देखो और क्या क्या कहते हैं बेटा, ये आपके एक तरह से पर्यायवाची शब्द हैं कि आप चांद को और किस नाम से पुकारोगे, इसका आपने चांद का क्या लिखना है? पर्यायवाची। तो यहाँ पे ये मंजूषा दी हुई है। ठीक है, हेल्प बॉक्स आपको दिया हुआ है, इसमें से चुन करके आपने यहाँ पर चांद का पर्यायवाची लिखना है। चांद को आप क्या बोलोगे? चंद्रमा। और क्या बोलेंगे? शशि। लिख दीजिए यहाँ पे। फूल को क्या बोलोगे? पुष्प बोलेंगे। और क्या बोलोगे? सुमन। पानी को आप क्या बोलोगे? जल बोलेंगे बेटा। और क्या बोलेंगे? नीर। तालाब को हम सरोवर बोल सकते हैं और ताल बोल सकते हैं। ठीक है बेटा, प्रश्न नंबर जो 5 है बेटा, नीचे दिए गए शब्दों में सही जगह पर चंद्र बिंदु लगाना है आपने। देखो अगर इस शब्द पे चांद बिंदु ना हो तो आप क्या पढ़ोगे? ऊंचे। ठीक है, इस शब्द का उच्चारण क्या होगा? ऊंचे। लेकिन जब हम चांद बिंदु लगा देंगे तो उच्चारण क्या होगा? ऊंचे। आंगन। ठीक है, आंगन है ये। अगर बिना चंद्र बिंदु के ये शब्द क्या है? आंगन, और जिसका कोई मतलब भी नहीं निकल रहा है। जब हम आंगन पे चांद बिंदु लगाएंगे तो उच्चारण क्या होगा? आंगन। ठीक है, आंगन क्या होता है? जो घर के बाहर हम थोड़ा सा स्पेस छोड़ते हैं ना, कहते हैं कि हम आंगन में बैठे हैं ना, वो होता है आंगन। ठीक है, नेक्स्ट है माँ। माँ, सिर्फ माँ। अगर आप चांद बिंदु लगाओगे तो माँ। ठीक है, झाड़िया, झाड़िया। ठीक है, कोई मतलब नहीं निकल रहा है और अच्छा भी नहीं लग रहा है बोलने में। जब हम इसके ऊपर चांद बिंदु लगाएंगे तो बनेगा झाड़ियाँ। दांत, क्या है ये? दांत। बिना चंद्र बिंदु के ये दांत है, और जब हमने चांद बिंदु लगाया तो बन गया दांत। मुँह, बिना चंद्र बिंदु लगाए ये शब्द क्या? मुँह। अगर हमने चांद बिंदु लगा दिया तो बन गया मुँह, मुँह। ठीक है, प्रश्न नंबर 6 है, नीचे दिए गए वाक्यों में मोटे काले शब्दों का लिंग बदलकर वाक्य पूरा करना है। चूहा, गाय, मोर, लड़की, ये दिए हुए आपको काले मोटे शब्द, इनको आपने किस में बदलना है? लिंग बदलना है और इनका वाक्य में प्रयोग भी करना है। जैसे चूहा कागज कुतर रहा था और चूहिया उस पर झपट रही थी। चूहा का लिंग बदलो, चूहिया। गाय घास खा रही थी और बैल खड़ा था। गाय, बैल।
मोर नाच रहा था और मोरनी दाना चुग रही थी। मोर का लिंग बदलो मोरनी। लड़की किताब पढ़ रही थी और लड़का गेंद से खेल रहा था। लड़की लड़का हो गए ना, वो बदल दिए ना हमने लिंग। चूहा का चूया, गाय का बैल, मोर का मोरनी, लड़की का लड़का, और फिर आपने इनको वाक्य में प्रयोग कर दिया, है ना, बहुत आसान। तो चलिए प्रश्न नंबर 7 देखते हैं। नीचे दिए गए शब्दों के वचन बदल कर लिखिए। अब आपने वचन बदलने हैं, ठीक है। पहले भी मैंने आपको बताया था कि वचन का मतलब क्या होता है। अगर आपके पास एक वस्तु है, ठीक है, अगर आपके पास एक वस्तु है तो वो आपका क्या होगा, एक वचन, ठीक है। अगर आपके पास एक से ज़्यादा हैं, ठीक है, जैसे मेरे पास 2 पेन हैं, ठीक है, वैसे हम बोलेंगे 2 पेन हैं, लेकिन एक वचन और एक से ज़्यादा क्या हो गए, बहुवचन, ठीक है। तो ऐसे ही आपने इनका वचन बदल कर लिखना है, ठीक है। अब देखो ये सारे कपड़े बहुवचन में दिए हुए हैं, तो हमने क्या बनाना है, इसका एक वचन क्या बन जाएगा, कपड़ा। टांगे, ठीक है, बहुवचन में है, 2 टांगे होती है ना हमारी टांगे, तो क्या बन जाएगा, एक वचन टांग। आँखें 2 होती हैं हमारी, आँखें बहुवचन में दिया है तो एक वचन क्या बनेगा, आँख। घड़े, बहुवचन में बहुत सारे घड़े की बात हो रही है, अगर हम घड़ा बोलें तो एक ही घड़े की बात हो रही है ना। आसान, वचन बदलो भी, ठीक है। प्रश्न नंबर 8 है आपका, नीचे दिए गए वाक्यों में से विशेषण और विशेष्य छांट कर लिखिए। बेटा इस प्रश्न को करने से पहले तो आपको विशेषण के बारे में पता होना चाहिए और विशेष्य के बारे में पता होना चाहिए। जैसा कि आप जानते हो कि मैंने विशेषण और ये जो विशेष्य से संबंधित एक वीडियो आपको पहले ही सेंड कर दी है, ठीक है, आपने उसमें अच्छे से देख लिया होगा, तो आप इस प्रश्न को अच्छे से हल कर सकेंगे, ठीक है। विशेषण क्या होते हैं कि जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वो होते हैं हमारे विशेषण। और विशेष्य क्या होते हैं, विशेषण शब्द जिन संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वो हमारे विशेष्य कहलाते हैं। चलिए हम इसके उदाहरण देखते हैं, तब आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। मंगलू ने सूखे कपड़े उठाए, ठीक है, मंगलू ने सूखे कपड़े उठाए। अब आप इसमें बताइए संज्ञा शब्द कौन सा है, तो मंगलू है और क्या है, कपड़े, और इनमें विशेषण क्या हुआ, कपड़े कैसे हैं, सूखे, तो सूखे तो हो गया उसका विशेषण। और सूखे क्या है, ठीक है, मंगलू तो नहीं है सूखा, नहीं, सूखे क्या है, कपड़े, तो कपड़े हमारा क्या हो जाएगा, विशेष्य। आगे बेटा समझ में, एक बार फिर से देखो, मंगलू ने सूखे कपड़े उठाए। अगर इस वाक्य में आपसे मैं पूछूं संज्ञा शब्द कौन सा है, तो आप बोलोगे मैम मंगलू है और कपड़े हैं, और फिर मैं बोलूँ इसमें विशेषण क्या है, आप बोलोगे सूखे। तो ये बताओ सूखे क्या है, मंगलू है या कपड़े हैं, क्या है सूखे, क्या है बताइए, कपड़े हैं, तो विशेष्य क्या हो जाएगा, कपड़े, और विशेषण क्या बना आपका, सूखे। अगला वाक्य देखिए, काले बादल छा गए हैं। अब इसमें संज्ञा क्या है, बादल, ठीक है, विशेषण क्या है, काले, ठीक है, विशेषण काले हैं और संज्ञा है बादल, ठीक है। अगर आपसे पूछे विशेष्य क्या है तो आप क्या बताओगे, बादल। क्यों, क्या है काला, बादल, तो विशेष्य हमारा बादल हो गया और विशेषण है काले। उसने टूटी फूटी खाट उठाई, ठीक है, उसने कैसे खाट उठाई, टूटी फूटी, तो टूटी फूटी है इसमें विशेषण और खाट क्या है हमारा विशेष्य। झबरू ऊंचे सुर में भौंका, झबरू जो है कैसे सुर में भौंका, ऊंचे सुर में, तो ऊंचे सुर क्या हो गया हमारा विशेषण और विशेष्य क्या बना, झबरू, झबरू भी संज्ञा है ना, ठीक है। प्रश्न नंबर 9 है आपका, नीचे दिए गए शब्दों के जोड़े युग्म शब्द चुनकर लिखे। अब आपने जोड़े वाले शब्द, ठीक है, युग्म शब्द, ठीक है, वो लिखने हैं। जैसे बूंदा बांदी, हम बोलते हैं ना बूंदा बांदी हो रही है ना, तो ये युग्म शब्द होते हैं। घास फूस, ऊपर मंजूषा दी हुई बेटा, उसमें से छांट कर लिखना है आपने ये। इधर उधर, लंबी चौड़ी, जल्दी जल्दी, धीरे धीरे। तो बेटा उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन नंबर 9 भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा, और ये पहली बारिश का जो मैंने अभ्यास कराया है ये भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसी के साथ बेटा धन्यवाद।